will continue our accounting standard 1 class. First of all, we will see what we have discussed in the previous class. Disclosure of accounting policies. In the previous class, we have first discussed the meaning of accounting policy. What is the meaning of accounting policy? We have discussed that this specific accounting principles and methods of applying such principles in preparation and presentation of financial statements. Specific accounting principles and their methods of applying such principle को हम accounting policy कहते हैं. तो this is the definition of accounting policy. We have to remember this. Then we have discussed change in accounting policy. क्या हम accounting policy को change कर सकते हैं? The answer is yes. In this we have discussed the reasons and disclosure requirements if we have changed the accounting policy. Reasons में हम 3 reasons discuss किए थे. The first is for compliance with accounting standards. For compliance with applicable laws and for better representation and disclosure. क्या क्या हम discuss किए थे? अगर हम accounting policy change करते हैं तो first we will disclose the old policy which we have followed before following the new policy, and then the current policy, that is new policy, then the old policy, new policy, reasons for changing policy. These are the reasons, 3 reasons, and at last the effects of changes in the financial statements. Change जो हम accounting policy को जो change किए उसका effect क्या हुआ financial statement में, इसको भी हम disclose करते हैं. We will discuss first the disclosure requirements. Then we will discuss selection of accounting policies. And then we will discuss fundamental accounting assumptions. Thank you.
First, we'll see what are the disclosure requirements according to Accounting Standard 1. Accounting Standard 1 बोलता है कि all the significant accounting policies should be disclosed. All the significant accounting policies, not all accounting policies, only the significant accounting policies, significant accounting policies should be disclosed. At one place. बहुत सारे कंपनी क्या करते हैं, अलग अलग अकाउंटिंग पॉलिसीज को अलग अलग जगह शो करते हैं, डिस्क्लोज करते हैं. तो जो स्टेक होल्डर है, फाइनेंशियल स्टेटमेंट का जो यूजर है, उनको बहुत दिक्कत है अंडरस्टैंड करने में द कंपनी कौन सा अकाउंटिंग पॉलिसी यूज किया है. तो AS-1 कहता है कि ऑल द सिग्निफिकेंट अकाउंटिंग पॉलिसी जो यूज हुआ है कंपनी के फाइनेंशियल स्टेटमेंट में बनाने में, उसको कंपनी फाइनेंशियल स्टेटमेंट में वन प्लेस में डिस्क्लोज करेगा. एट वन प्लेस, दिस इज द रिक्वायरमेंट फॉर दैट ऑल द सिग्निफिकेंट अकाउंटिंग पॉलिसी शुड बी डिस्क्लोज एट वन पॉइंट, वन प्लेस. देन इट्स इन फॉर्म टू सिलेक्शन ऑफ अकाउंटिंग पॉलिसीज. In selection of accounting policies, we have primary consideration and secondary consideration. We'll see both primary consideration of accounting policy and then secondary consideration for selection of accounting policy. Then primary consideration kya hai and the secondary consideration. सेकेंडरी कंसिडरेशन, तो पहले हम देखेंगे कि प्राइमरी कंसिडरेशन क्या है. दी प्राइमरी कंसिडरेशन ऑफ सिलेक्शन ऑफ अकाउंटिंग पॉलिसी इज ट्रू एंड फेयर प्रेजेंटेशन. True and fair presentation of financial statements. तो ये primary consideration है selection of accounting policies का. primary consideration है true and fair. True means सच्चा and fair means साफ. सच्चा and साफ presentation is the primary consideration of selection of accounting policy, and the secondary consideration, or we may call it other consideration, as it is the primary, it is the secondary or other consideration in selection of accounting policies. तो इसमें हम तीन बातें देखेंगे. First is prudence. इसको हम कंजर्वेटिज्म भी कहते हैं. कंजर्वेटिज्म, प्रूडेंस का मतलब क्या होता है? रिकॉर्डिंग ऑफ एक्सपेंसेस इवन इफ नॉट येट सर्टन. रिकॉर्डिंग ऑफ एक्सपेंसेस और इनकम not yet certain. एक्सपेंसेस होगा या नहीं कुछ ठीक नहीं, लेकिन हम उसको हमारे जो प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट है उसमें रिकॉर्ड करेंगे और इसको हम फाइनेंशियल स्टेटमेंट में शो करेंगे. तो इसका मतलब प्रूडेंस का मतलब कंजर्वेटिज्म. खर्चा हो या ना हो हम उसको रिकॉर्ड करेंगे. तो दिस इज टॉक्स अबाउट द प्रूडेंस. सेकेंड थिंग विच इज अंडर द सेकेंडरी कंसिडरेशन इज सब्सटेंस ओवर फॉर्म.
substance over form. Substance over form means क्या है? Will always give importance, to the facts, give importance to the facts, not to the actual transaction. हम always facts के ऊपर ध्यान देंगे, ना कि actual में क्या हुआ है. इसको हम डिटेल में समझेंगे. सब्सटेंस ओवर फॉर्म में बोलते हैं कि ऑलवेज गिव इम्पोर्टेंस टू द एक्चुअल फैक्ट्स इवन if it is against the legal position. It means importance is for facts than law. हम फैक्ट्स के ऊपर ज्यादातर इम्पोर्टेंस देते हैं लॉ के हिसाब से. तो हम फैक्ट्स को ज्यादा इम्पोर्टेंस देंगे अकाउंटिंग पॉलिसी के हिसाब से. एग्जांपल हम समझाएंगे. एक अगर हम एक एसेट फाइनेंस पे लेते हैं तो जब हम एसेट खरीदते हैं तो हम एसेट को हमारे अकाउंट में डेबिट करते हैं, जबकि हम रियल ओनर नहीं होते हैं एसेट का. रियल ओनर बिकॉज रियल ओनर कंपनी होता है, और जो जिसे आप एसेट खरीदते हैं तो एसेट जो सेलर होता है, एसेट का जो सेलर होता है वो ओनर होता है. जब तक हम हमारा जो इंस्टॉलमेंट्स है पेमेंट नहीं करते हैं. इंस्टॉलमेंट्स आफ्टर पेमेंट ऑल इंस्टॉलमेंट्स विल बी द रियल ओनर. तो अकाउंटिंग पॉलिसी हमें ये बोलता है कि हम रियल ओनर नहीं है, लेकिन हम जो एसेट खरीद रहे हैं फाइनेंस पे, हमको इसको एसेट डेबिट करना है हमारे अकाउंट्स में. लॉ बोलता है कि द रियल ओनर इज द सेलर बिकॉज वी हैव नॉट कंप्लीटेड द पेमेंट ऑफ ऑल द इंस्टॉलमेंट्स. सो एज पर द सब्सटेंस ओवर फॉर्म वी रिकॉर्ड एसेट इन अवर अकाउंट इवन इफ वी आर नॉट द रियल ओनर. रियल ओनर और कोई है, लेकिन हम एसेट का मालिक है, इसे हमें दिखाना होगा हमारे अकाउंट्स में. तो दिस इज ऑल अबाउट द सब्सटेंस ओवर फॉर्म. नेक्स्ट वी विल डिस्कस द मैटेरियलिटी. सेकेंडरी कंसिडरेशन का ये थर्ड पॉइंट है. सेकेंडरी कंसिडरेशन का ये थर्ड पॉइंट. सब्सटेंस ओवर फॉर्म ये सेकेंड पॉइंट है. फर्स्ट था प्रूडेंस. तो मैटेरियलिटी क्या कहता है कि इमैटेरियल आइटम्स विल बी इग्नोर, शुड बी इग्नोर. जो आइटम मेटेरियल नहीं है, इमेटेरियल है, इसको हम इग्नोर करेंगे. ओनली मेटेरियल फैक्ट्स शुड बी
only material facts should be considered. Material facts should be considered. हम only material जो item है material उसी को हम consider करेंगे. Immaterial को always हम ignore करेंगे. This talks about materiality. Now we will discuss the last point of this standard, that is fundamental accounting policies. Fundamental accounting policies. Sorry, it's not policy, fundamental accounting assumptions. There are many accounting assumptions, but we will discuss the basic accounting assumptions or the fundamental accounting assumptions that are used in the business. First, we will discuss the going concern assumption. Going concern assumption. Going concern assumption क्या बोलता है कि entity will continue for foreseeable future there is no intention or necessity to close the business. Continue. Going concern बोलता है कि जो कंपनियां हैं और एंटिटी है और बिजनेस है वो ऑन सॉरी वो फ्यूचर में चलते रहेंगे, कभी भी बंद नहीं होंगे. ये हमारा गोइंग कंसर्न अजम्पशन हमें बोलता है कि हम ये अजम्पशन करते हैं, वे अज्यूम करते हैं कि जो एंटिटी है इट विल कंटिन्यू टिल फॉरसीएबल फ्यूचर. फॉरसीएबल फ्यूचर मीन्स जो फ्यूचर हम देख सकते हैं, फ्यूचर हम फॉरसीएबल टिल फॉरसीएबल फ्यूचर. कंपनी का कोई इंटेंशन नहीं होता है और नीड नहीं होता है टू क्लोज इट्स बिजनेस. बिजनेस को क्लोज करने के लिए कोई इंटेंशन नहीं होता है तो हम ये अज्यूम करते हैं कि कंपनी विल कंटिन्यू टिल फॉर एवर. एग्जाम्पल क्या है कोइंग कंसर्न का? एग्जाम्पल में हम देखेंगे कि अगर आप रिलायंस कंपनी का शेयर खरीदना चाहते हो, शेयर इफ यू वांट टू बाय द शेयर्स ऑफ रिलायंस कंपनी, यू आर ओनली अज्यूम दैट रिलायंस कंपनी विल कंटिन्यू इट्स बिजनेस इन द फ्यूचर. आपको नहीं पता है लेकिन आप ये अज्यूम कर लेते हो, दैट इज इट इज गोइंग कंसर्न, दैट इज रिलायंस कंपनी विल कंटिन्यू इट्स बिजनेस इन द फ्यूचर. सो दिस इज आवर फर्स्ट फंडामेंटल अकाउंटिंग अजम्पशन. यू हैव टू रिमेम्बर दिस. नेक्स्ट वी विल डिस्कस कंसिस्टेंसी. Another thing in going concern, if it is
going concern, if going concern is followed, no disclosure required. Going concern is followed, no disclosure required. No disclosure required. But if going concern is not followed, then it is to be disclosed in the financial statements. If going concern is not followed, then disclosure is required. Disclosure is required in the financial statement. अगर going concern follow होता है तो disclosure करने का कोई need नहीं है, लेकिन अगर going concern नहीं follow होता है, company going concern नहीं follow करता है, तो उसे disclosure करना पड़ेगा financial statements में. And financial statements को financial statements will be prepared as for reliable financial statement will be prepared as for realizable and payable method. Realizable हम asset का realize करते हैं and लाइबिलिटी का पेबल वैल्यू देखते हैं. अगर कोई कंसर्न नहीं फॉलो होता है तो हम जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाते हैं वो हम रियलाइजेबल एंड पेबल वैल्यू पर बनाते हैं, क्योंकि आगे बिजनेस बंद हो जाएगा. इसलिए हम एसेट का जो रियलाइजेबल वैल्यू है, जिस एसेट से रियलाइज करेंगे उसको हम डेबिट करेंगे, और पेबल जो लाइबिलिटी को हम जितना पेमेंट करेंगे पेबल वैल्यू पर हम फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाएंगे. नेक्स्ट विल डिस्कस कंसिस्टेंसी. द नेक्स्ट अकाउंटिंग असम्पशन कंसिस्टेंसी मींस अकाउंटिंग पॉलिसीज फॉलोड एर्लियर शुड बी कंसिस्टेंटली फॉलोड. अकाउंटिंग पॉलिसी हम जो फॉलो करते आ रहे हैं वो हम कंसिस्टेंटली फ्यूचर में भी फॉलो करेंगे. एग्जाम्पल, अगर हम डेप्रिसिएशन को SLM पे चार्ज करते हैं तो हम फ्यूचर में भी SLM मेथड से डेप्रिसिएशन चार्ज करेंगे. तो अगर हम उसे रिटन डाउन वैल्यू पे चेंज करेंगे तो हम इसको डिस्क्लोज करेंगे इन फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स. बट देयर इज एन चेंज, दैट इज अ चेंज इन द मेथड ऑफ डेप्रिसिएशन. ये एक नोट है, इसको हम यहां लिखेंगे. तो कंसिस्टेंसी क्या कहता है, अगर हम डेप्रिसिएशन 2019 में SLM मेथड पे चार्ज करते थे, 2020 में भी SLM मेथड पे चार्ज कर रहे हैं, तो नो डिस्क्लोजर इज रिक्वायर्ड. अगर हम कंसिस्टेंटली फॉलो कर रहे हैं SLM मेथड, 2019 में भी हुई था, 2020 में भी हुई है, देन हमको कुछ भी डिस्क्लोज करने की जरूरत नहीं है. लेकिन 2021 में अगर हम रिटन डाउन वैल्यू पे डेप्रिसिएशन चार्ज करेंगे तो हमें डिस्क्लोज करना पड़ेगा, डिस्क्लोजर रिक्वायर्ड. बट देयर इज अ चेंज. पहले क्या होता था, अभी क्या होगा. पहले हम इस जो डेप्रिसिएशन चेंज हुआ इसको हम अकाउंटिंग चेंज इन द अकाउंटिंग पॉलिसी मानते थे. पहले चेंज इन अकाउंटिंग पॉलिसी, डिप्रिसिएशन मेथड का जो चेंज होता है हम इसको चेंज इन अकाउंटिंग पॉलिसी मानते थे. कब से ना, 30 मार्च
2016 से पहले, उसके इसके बाद हम इसको चेंज इन डिप्रिसिएशन मेथड इज नॉट ए अकाउंटिंग पॉलिसी, चेंज इन डिप्रिसिएशन मेथड इज नाउ जस्ट एंड नाउ चेंज इन डिप्रिसिएशन मेथड इज नाउ नॉट ए अकाउंटिंग पॉलिसी बिकॉज depreciation is just a depreciation now is just an expenses. Depreciation को हम एक expenses की तरह treatment करते हैं. It is not a policy. So इसमें अगर change होता था पहले हम इसको disclose करना पड़ेगा. पहले अगर हम चेंज करते हैं डिप्रिसिएशन का जो मेथड है चार्जिंग का, तो हमें फाइनेंशियल स्टेटमेंट में डिस्क्लोजर करना पड़ता था. लेकिन अभी इवन इफ वी विल चेंज द मेथड ऑफ डिप्रिसिएशन, नो डिस्क्लोजर इज रिक्वायर्ड. This is applicable only for depreciation. Other example में हम क्या करते हैं, तो accounting policy अगर change होता है तो हम यहाँ disclose करेंगे as per our accounting standard. But only for depreciation it has changed from 30 March 2016 that it is not an accounting policy. That's why the change in the depreciation method is not an accounting change in the accounting policy. So it is not required disclosure. Next we will see our last assumption, that is accrual basis. क्या कहता है, all incomes and expenses are recorded on period basis rather than payment basis. All incomes and expenses are recorded on period basis पे हम इसको रिकॉर्ड करते हैं rather than cash basis. तो अगर हम accrual basis follow कर रहे हैं तो disclosure नहीं चाहिए. accrual basis, if we follow accrual basis, no disclosure is required, no disclosure. But if entity is following cash basis, that is disclosure is required. So friends, we have finished our AS-1 disclosure of accounting policy. In the next class, we'll discuss some questions on AS-1. Then we'll move forward to AS-2. Thank you.